ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما معزز ناظرین میرے محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں ماؤں اور بہنوں اور زوم اور یوٹیوب پر اس وقت اس لائیو پروگرام میں شرکت کرنے والے میرے تمام دینی اور ملی بھائیوں میں اے آئی جی سی یہ جو ایک ادارہ ہے اس ادارے کے ذمہ داروں کا میں شکر گزار ہوں کہ آج اس آن لائن پلیٹ فارم پر انہوں نے مجھے آپ کے سامنے روبرو ہونے اور کچھ دین کی بات پیش کرنے کا موقع عنایت فرمایا ہے. اللہ رب العالمین ہمارے ان بھائیوں کی ان دعوتی کوششوں کو قبول فرمائے اور اس پلیٹ فارم کے ذریعے ہم سب کو دین کی خدمت کرنے کی اور اللہ تعالیٰ کے دین کو اللہ کے بندوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. معزز ناظرین, انسانی زندگی دکھ اور سکھ دونوں سے عبارت ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ انسان کی زندگی میں صرف سکھ ہو, صرف خوشیاں ہوں. انسان کی زندگی میں جہاں خوشیاں ہیں تو وہاں غم بھی ہے. انسان کی زندگی میں جہاں مسکراہٹ ہے وہاں آنسو بھی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ النجم کی آیت نمبر 43 میں فرمایا کہ وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى, اللہ ہی ہے جو اپنے بندوں کو ہنساتا ہے اور اپنے بندوں کو رلاتا ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اور اس کی بنائی ہوئی تقدیر کے مطابق ہماری زندگی میں ایسے واقعات اور ایسے حالات آتے ہیں کہ ہم ہنستے بھی ہیں اور کبھی کبھی ایسے حالات بھی آتے ہیں کہ ہم روتے بھی ہیں, ہماری آنکھوں سے آنسو بھی آتے ہیں. تو ہماری جو زندگی ہے یہ مشقتوں اور پریشانیوں اور ٹربلس اور پرابلمس سے بھری ہوئی. دنیا کی زندگی ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس میں پرابلمس نہ آئے, اس میں ٹربلس نہ آئے, اس میں ٹینشن نہ آئے, اس میں دکھ نہ آئے. اللہ تعالیٰ نے سورہ بلد کی آیت نمبر 4 میں فرمایا کہ لقد خلقنا الانسان فی کبد, ہم نے انسان کو مشقتوں میں پیدا کیا ہے. انسان کی زندگی, انسان کی پیدائش سے لے کر کے اس کی موت تک کا جو پیریڈ ہے یہ مشقتوں سے بھرا ہوا ہوتا ہے, یہ پریشانیوں سے بھرا ہوا ہوتا ہے. سورۃ الانشقاق کی آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ, اے انسان تو اپنے رب کی طرف جو سفر طے کر رہا ہے یہ مشقتوں سے بھرا ہے, تو اپنے رب سے ملاقات کرے گا مشقتوں کے بعد, پریشانیوں کے بعد, تکلیفوں کے بعد. تو میرے بھائیو, انسان کی زندگی میں تکلیفیں نہ آئیں, پریشانی نہ آئے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. اگر ایسی کوئی زندگی ہے جہاں کوئی دکھ نہیں, کوئی تکلیف نہیں, کوئی تھکاوٹ نہیں, کوئی ٹینشن نہیں, تو ایسی زندگی صرف جنت میں ملے گی. رب العالمین ہم سب کو وہ زندگی عطا فرمائے. معزز ناظرین, انسانی زندگی میں پریشانیاں آ جائیں, مسائل آ جائیں, ٹربلس آ جائیں, پرابلمس آ جائیں, تو ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ ہماری ذمہ داری یہی ہے کہ ہم ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں, ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں, ان مسائل کا سامنا کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مومن کا دو کردار بتایا ہے زندگی کے اندر. زندگی میں دو ٹائپ کے حالات ہوتے ہیں, دو کیٹیگری ہوتی ہے حالات کی. ایک ہے کہ نعمت کے حالات ہیں اور ایک ہوتا ہے کہ بھائی پریشانی اور مصیبت کے حالات. مومن ان دونوں قسم کے حالات میں شکر اور صبر کے ذریعے وہ کامیابی حاصل کرتا ہے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح مسلم کی 2999 نمبر کی حدیث ہے, آپ نے فرمایا کہ عجبن لامر المؤمن, مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے. ان امرہ کلہ خیر, مومن ہر حال میں بھلائی میں رہتا ہے. ولیس ذاک لاحد الا للمؤمن, اور یہ چیز سوائے مومن کے کسی اور کو نصیب نہیں ہوتی. یعنی یہ آنر اور یہ اعزاز اور یہ مقام صرف مومن کو ملتا ہے کہ وہ ہر حال میں بھلائی میں ہے. ان اصابت ہو سرا شکر فکان خیر اللہ, وہ ان اصابت ہو ذرا صبر فکان خیر اللہ. مومن کے اوپر خوشحالی آتی ہے, نعمتیں ملتی ہیں, اولاد ملتی ہے, دولت ملتی ہے, کاروبار اچھا چلتا ہے, صحت ملتی ہے, تندرستی ملتی ہے, جوانی ملتی ہے. اپنی نعمتوں میں, اپنی خوشحالی میں مومن اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. تو وہ نعمتیں, وہ خوشخبریاں, وہ اچھائیاں, وہ بھلائیاں مومن کے لیے خیر اور برکت کا باعث ہو جاتی ہیں. وہ ان اصابت ہو ذرا صبر,
اور مومن کے اوپر جب کوئی تکلیف آتی ہے، کوئی بیماری آتی ہے، کوئی دکھ آتا ہے، تو مومن صبر سے کام لیتا ہے، فکان خیر اللہ، اور وہ مصیبت اس کے لیے صبر کی وجہ سے وہ مصیبت بھی اس کے لیے خیر اور برکت کا سبب بن جاتی ہے۔ معزز ناظرین، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہمارے سامنے موجود ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہت قسم کی ٹریجڈیز آئیں، بہت قسم کے دکھ آئے۔ آپ نے اپنی تین تین بیٹیوں کے جنازے دیکھے، اپنے نرینہ بیٹے، اپنے بیٹے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی گود میں اپنے ہاتھوں میں دم توڑتے ہوئے دیکھا ہے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے وطن شہر مکہ سے دوری کی تکلیف سہی ہے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیمی کا درد سہا ہے، پیدا ہوئے باپ کا سایہ نہیں، 6 سال کی عمر میں ماں کا انتقال، یتیم تھے آپ، یتیمی کا درد آپ نے سہا ہے۔ اپنوں کی مخالفت آپ نے سہی ہے، آپ اوقاس کے بازار میں اور مکہ کے بازاروں میں اللہ کے دین کی دعوت کے لیے نکلتے تھے، اور آپ کا اپنا چچا ابو لہب وہ آپ کے پیچھے پیچھے گھومتا تھا، پھرتا تھا، اور لوگوں سے کہتا تھا کہ اس کی بات مت سنو، یہ تمہیں بے دین کر دے گا، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنوں کی مخالفت صحیح ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں اور آپ کی گردن میں چادر ڈال کے آپ کا گلا گھونٹنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں اور آپ کے اوپر لا کر کے اونٹنی کی گندگی اور اونٹنی کی بچہ دانی لا کر کے ڈالی جا رہی ہے۔ یہ تمام حالات ہمارے نبی کے سامنے آئے، مگر ہمارے نبی ان حالات سے مایوس نہیں ہوئے، ہمارے نبی ان حالات کے آگے سرنڈر نہیں ہو گئے، ہمارے نبی نے ان حالات کو فیس کیا، ان حالات کا سامنا کیا، اللہ سے رجوع کرتے رہے، اللہ کے اوپر بھروسہ رکھا، اللہ کے اوپر توکل رکھا، اور اللہ نے اپنے نبی کو کبھی مایوس نہیں کیا۔ یاد کرو غار ثور کا وہ نازک موقع، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے یار غار سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ غار ثور میں تھے، اور حالات یہ تھے کہ دشمن بالکل غار ثور کے قریب پہنچ گیا۔ حضرت ابوبکر صدیق نے بڑے گھبراہٹ میں اور بڑے ٹینشن بھرے لہجے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، لو نظر احدہم تحت قدمیہ لابصرنا، یا رسول اللہ اگر ان میں سے کسی نے بھی ذرا سا اپنے قدموں کے نیچے دیکھا تو ہم پر نظر پڑ جائے گی اور ہم گرفتار ہو جائیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نازک موقع پر بھی اللہ کی ذات پر توکل کی مثال قائم کی، اس ٹینشن میں، اس پرابلم میں، اس ٹربل میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری امت کے لیے ایک مثال قائم کی۔ آپ جمے رہے، استقامت پر رہے، آپ نے حضرت ابوبکر صدیق سے کہا، ما ظنک باثنین اللہ ثالثہ، اے ابو بکر ان دو لوگوں کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جن کا تیسرا اللہ ہے؟ ہم دو نہیں ہیں، ہمارے ساتھ ایک تیسرا بھی ہے، اس رب کی رحمت، اس رب کی معیت، اس رب کی نصرت، اس رب کی تائید ہمارے ساتھ ہے۔ وہ رب اپنے عرش پر مستوی ہے اپنی ذات کے اعتبار سے، مگر اس کی رحمت، اس کا علم، اس کی قدرت ہمارے ساتھ ہے، اس کی تائید ہمارے ساتھ ہے، اس کی نصرت ہمارے ساتھ ہے۔ وہ رب ہمیں کبھی بھی پریشانیوں کے حوالے نہیں کرے گا، حالات کے حوالے نہیں کرے گا۔ محترم ناظرین، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر غزوہ احد میں کیسے حالات آئے؟ ایک ایسا بھی وقت آیا کہ دشمن کی بڑی تعداد کی دھونس آپ کے سامنے جمانے کی کوشش کی گئی، آپ کے اور آپ کے صحابہ سے کہا گیا بہت بڑا لشکر تم پر حملہ کرنے کے لیے آ رہا ہے۔ اس موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے ایمان اور حوصلے میں کمی نہیں آئی۔ اس مصیبت کو دیکھ کر، اس ٹینشن کو دیکھ کر، اس پرابلم کو دیکھ کر پیارے نبی اور صحابہ مایوس نہیں ہوئے، بلکہ ان کے ایمان اور حوصلے میں اور اضافہ ہو گیا۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 173 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل، کہ یہ میرے نبی کے صحابہ وہ لوگ ہیں کہ جب ان سے کہا گیا کہ بہت بڑا لشکر تمہارے لیے جمع ہو گیا ہے، فزادهم ایمانا، اس سے ان کا ایمان اور بڑھ گیا، اور اس مشکل بھرے وقت میں ان کی زبان سے بس ایک ہی جملہ نکلا، حسبنا الله ونعم الوکیل، اللہ ہمارے لیے انف ہے، اللہ ہمارے لیے کافی ہے، اور وہ سب سے بہترین کارساز ہے، وہ سب سے بہترین مدد کرنے والا ہے۔ معزز ناظرین، زندگی کے حالات سے ہم مایوس ہو جائیں، ایک مومن کبھی مایوس نہیں ہوتا۔ حالات کیسے بھی آ جائیں، پریشانیاں کتنی بڑی آ جائیں، مومن کبھی مایوس نہیں ہوتا۔ مایوس ہونا یہ مومن کی نشانی ہی نہیں ہے، یہ گمراہ لوگوں کی نشانی ہے، یہ کافروں کی نشانی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں سورہ حجر کی آیت نمبر 56 میں فرمایا کہ وَمَن يَقْنَطُ مِن رَحْمَتِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ، کہ اللہ کی رحمت سے مایوس تو وہی ہو سکتے ہیں جو گمراہ ہو گئے ہوں، جو بھٹک گئے ہوں۔ اسی طریقے سے حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے جو بات کہی تھی، سورہ یوسف کی آیت نمبر 87 میں اللہ تعالیٰ نے نقل کی ہے وہ بات، حضرت یعقوب اپنے بیٹوں سے کہتے ہیں، لا تیأسوا من روح اللہ،
ला तयअसु मिन रूहिल्लाह, मेरे बेटो अल्लाह की रहमत से मायूस न होना, इन्नहु ला ययअसु मिन रूहिल्लाह इल्लल कौमुल काफिरून, अल्लाह की रहमत से तो वही मायूस होते हैं जो कुफ्र करने वाले होते हैं, जो अल्लाह के ऊपर ईमान नहीं रखते हैं। मुअज्ज़ज़ नाज़रीन, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर एक मरतबा ऐसे भी हालात आए, वही इलाही का सिलसिला कुछ दिन तक के लिए रुक गया। अल्लाह के नबी को ताना दिया जाने लगा कि आपके रब ने तो आपको छोड़ दिया, आपके ऊपर कुरान नहीं उतर रहा है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को बड़ी ठेस पहुंची, बड़ा सदमा लगा, बड़ी तकलीफ हुई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। अल्लाह ने सूरह ज़ुहा की आयतें नाज़िल की और अपने नबी को तसल्ली दी। और ये जो अल्फाज अल्लाह के नबी को तसल्ली के तौर पर कहे गए, ये अल्फाज सिर्फ नबी के लिए नहीं, पूरी उम्मत के लिए ये एक सबक है मेरे भाइयों। अल्लाह ने अपने नबी से कहा, वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, कसम है चाश्त के वक्त की, वल्लैल इज़ा सजा, और कसम है रात की जबकि वो छा जाए, मा वद्दअक रब्बुका वमा कला, ऐ नबी आपके रब ने आपको छोड़ा नहीं है, आपका रब आपसे नाराज नहीं है। ये अल्फाज एक मोमिन के लिए, एक मुसलमान के लिए मुश्किल भरे हालात में ये बर्फ का काम करते हैं मेरे भाई, ये बर्फ का काम करते हैं, ये तसल्ली का काम करते हैं। हर मुसलमान इन अल्फाज को याद करे, जब मुसीबतों के बादल आपके ऊपर छा जाएं, जब परेशानियों की घटाएं आपको घेर लें, जब दुखों और मुसीबतों का पहाड़ आपके ऊपर टूट पड़े, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो तसल्ली दी है अल्लाह ने इन अल्फाज में, उन अल्फाज को याद कर लें, मा वद्दअका रब्बुका वमा कला, अल्लाह के बंदे तू अकेला नहीं, तेरा रब तेरे साथ है, तेरा रब तुझसे नाराज नहीं, तेरे रब ने तुझे छोड़ा नहीं, वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल उला, और बाद वाले हालात पहले के हालात से बेहतर होंगे, ये यकीन होना चाहिए, ये ईमान होना चाहिए ऐ अल्लाह के बंदे तेरा। मुअज्ज़ज़ नाज़रीन, एक मुसलमान एक मोमिन अल्लाह की तकदीर पर ईमान रखता है, और ये तकदीर का अकीदा ये हमें सुकून अता करता है, ये तकदीर का अकीदा हमें ये सबक देता है, हमारी तकदीर में जो लिखा है कोई छीन नहीं सकता और जो नहीं लिखा है कोई दे नहीं सकता। हजरत उबादा इब्ने सामित बड़े मशहूर सहाबी रसूल है, इनकी वफात का वक्त है, इनकी वफात का वक्त है, इनकी वफात का वक्त है, आखिरी वक्त है। इनका बेटा वलीद, वलीद बिन उबादा, ये अपने बाप के पास आता है और बाप से कहता है कि अब्बा जान इस आखिरी वक्त में कुछ वसीयत कर दीजिए। तो हजरत उबादा इब्ने सामित अपने बच्चे से कहते हैं कि मेरे बेटे तो ईमान की लज्जत नहीं पा सकता, तो ईमान का मजा नहीं चख सकता जब तक तू तकदीर पर ईमान न रखे, और एक बात तू यकीन रख ले और बांध ले और जान ले, अन्नमा असाबका लम यकुन लियुख्तिअका, कि ऐ मेरे बच्चे जो तुझे मिलने वाला है वो तुझसे मिस नहीं हो सकता, वो तुझसे चूक नहीं सकता, जो अल्लाह ने तेरी तकदीर में लिख दिया है कोई रोक नहीं सकता, वमा अख्तअक वमा असाबका लम यकुन लियुख्तिअका, और जो तुझे नहीं मिलने वाला कोई दे नहीं सकता। ये मुस्नद अहमद की 22705 नंबर की सही हदीस है। मुअज्ज़ज़ नाज़रीन, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकदीर का अकीदा हमें और आपको दिया, अल्लाह ने तकदीर का अकीदा हमें दिया है, ये अकीदा मुसीबतों में तकलीफों में परेशानियों में हमें बिखरने से बचाता है, हमें ये बताता है कि अगर ये मुसीबत है ये हमारी तकदीर का एक हिस्सा है, ये हमें इस तकदीर पर राजी रहना है, ये तकदीर अच्छी हो बुरी हो इसके इस फैसले में हमारा नुकसान हो हमारा फायदा हो हमें इस पर राजी रहना है। ये अकीदा और ये ईमान हमें हालात में बिखरने नहीं देता है। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचाजाद भाई अपने चचा के बेटे अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को वसीयत करते हुए कहते हैं, तिर्मिज़ी की 2516 नंबर की सही हदीस है, कहते हैं कि ऐ मेरे बच्चे सारी कायनात मिलकर के तेरा कुछ बिगाड़ना चाहे, लन यदुर्रु का नहीं बिगाड़ सकती इल्ला मा कतबल्लाहु लक, अल्लाह ने तेरी तकदीर में जितना लिखा है वही फायदा तुझे पहुंचेगा, और जितना नुकसान तेरी तकदीर में लिखा है वही नुकसान तुझे पहुंचेगा, पूरी कायनात मिलकर के तुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकती, तुझे नफा नहीं पहुंचा सकती। रुफियतिल अक़लाम व जफ़तिस सुहुफ़, अल्लाह की तकदीर के कलम उठा लिए गए और तकदीर के सहीफे सूख चुके हैं, तकदीर लिखी जा चुकी है और उसी तकदीर के मुताबिक इंसान की जिंदगी आगे बढ़ती है। मेरे भाइयों, बहुत सारे लोगों को लगता है जब मुसीबतें बहुत ज्यादा आ जाएं, जिंदगी में समस्याएं और टेंशन बहुत ज्यादा आ जाएं, उन्हें लगता है कि चलो भाई अब हम खुदकुशी कर लें, अपने आप को खत्म कर लें, सुसाइड कर लें ताकि दुनिया के इस झंझट से निजात दें। नहीं, खुदकुशी करके सुसाइड करके आप दुनिया के मसाइल से तो नहीं बचते, हाँ आखरत भी आपकी तबाह हो जाती है, दुनिया की मुसीबतें भी आपकी खत्म नहीं हुई और
जाहिर है कि खुदकुशी खुद एक बीमारी है, खुदकुशी खुद एक तकलीफ है, खुदकुशी खुद एक बहुत बड़ा हादसा है। तो दुनिया की मुसीबतें खत्म तो नहीं हुई, आखिरत की मुसीबतें भी आपके लिए शुरू हो गई। तो ये खुदकुशी बहुत बड़ा गुनाह है मेरे भाई, गुनाह है, कबीरा है, इससे हमें और आपको बचना चाहिए। कभी हमारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन नहीं बन सकती, ये हमारे मसाइल का हल नहीं बन सकती। आप वो हदीस अपने सामने रखें, सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफ़क़ अलैह हदीस है, सही बुखारी की 5778, सही मुस्लिम की 109 नंबर की हदीस है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस के रावी हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन क़त्ल नफ़सहु बिहदीदतिन, जो किसी धारदार चीज से अपने आप को कत्ल करता है, फहदीदतुहु फी यदिही, तो वो धारदार चीज उसके हाथ में होगी, या तवज्जो बिहा फी बतनिही, अपने पेट में वो उस चीज को वो भोंकेगा, अपने पेट में उस चीज के जरिए अपने पेट को चाक करेगा, फी नारी जहन्नम खालिदन मुखल्लदन फीहा अबदा, और हमेशा हमेशा जहन्नम में रहेगा। वो मन शरीब सुम्मन, और जो जहर पी ले, फकतल नफ्सहु, और जहर पी करके अपने आप को खत्म कर ले, फहुवा यतहस्साहु फी नारी जहन्नम, तो वो जहर जहन्नम की आग में भी वो पीता रहेगा, खालिदन मुखल्लदन फीहा अबदा, हमेशा हमेशा के लिए। वमन तरद्दा मिन जबलिन, और जो किसी पहाड़ से कूद करके अपने आप को खत्म कर ले, फकतल नफ्सहु, अपने आप को कत्ल कर दे, फहुवा यतरद्दा फी नारी जहन्नम खालिदन मुखल्लदन फीहा अबदा, तो जहन्नम की आग में भी वैसे ही वो एक पहाड़ से गिरता रहेगा और अपने आप को खत्म करता रहेगा। मेरे भाइयों, इस हदीस से मालूम हुआ कि खुदकुशी करना ये बहुत बड़ा गुनाह है, और जिस तरीके से इंसान खुदकुशी करेगा उसी तरीके का अजाब उसे जहन्नम में दिया जाएगा। एक और हदीस अपने सामने रखें, सही बुखारी की 3276 और सही मुस्लिम की 113 नंबर की हदीस है। हजरत जुंदुब बिन अब्दुल्ला कहते हैं, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि काना फी मन काना क़ब्लकुम रजुलुन बिही जुरहुन, तुमसे पहले के लोगों में एक इंसान था जिसको के बदन में कोई जख्म था, फजजिया, लेकिन वो जख्म और वो तकलीफ वो बर्दाश्त नहीं कर पाया, वो घबरा गया, फअखज़ सिक्कीनन, उसने खंजर लिया, एक छुरी ली, फहज़ बिहा यदहु, और अपने हाथों को काट डाला, फमा रक़अ दम, और उसका खून बंद होने का नाम नहीं ले रहा था, उसका खून बंद नहीं हो रहा था, हत्ता माता, यहाँ तक कि उसका इंतकाल हो गया। قال الله تعالى, तो उसकी मौत पर अल्लाह ताला ने कहा, बादरनी अब्दी बिनफ्सही, मेरे बंदे ने अपनी जान के सिलसिले में जल्दी की, उसकी मौत का जो वक्त हमने मुकरर किया था उसके सिलसिले में उसने जल्दी की और अपनी अपने आप को खुद कत्ल कर दिया, हर्रमतु अलैहिल जन्ना, मैंने अपने बंदे के लिए जन्नत को हराम कर दिया। मुअज्जज़ नाज़रीन, ये इतना बड़ा गुनाह है खुदकुशी कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खुदकुशी करने वाले का जनाजा पेश किया गया तो आपने जनाजे की नमाज पढ़ाने से इनकार कर दिया। बतौर इबरत के लोगों को इबरत हासिल हो, लोगों को पता चले ये बहुत बड़ा गुनाह है। हजरत जाबिर बिन समूरा कहते हैं, सही मुस्लिम की 978 नंबर की हदीस है कि उतिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिरजुलिन क़त्ल नफ्सहु बिमशाक़िसा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी लाया गया जिसने तीरों के जरिए अपने आप को खत्म कर दिया था, फलम युसल्ली अलैहि, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी जनाजे की नमाज नहीं पढ़ी। लेकिन अहले इल्म कहते हैं, इस हदीस की शरह में इमाम नववी वगैरह कहते हैं कि सहाबा ने उस आदमी की जनाजे की नमाज पढ़ी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं पढ़ी। लिहाजा मालूम हुआ कि अहले इल्म ना पढ़े, अहले फजल ना पढ़े, जो समाज में मुसलमानों के जो सरबराह किस्म के लोग हैं वो बतौर इबरत ना पढ़े ताकि लोगों को मालूम हो कि ये बहुत बड़ा गुनाह है। लेकिन ये ऐसा गुनाह नहीं है जो मिल्लत से खारिज कर देता हो, इस्लाम से खारिज कर देता हो। खुदकुशी करने वाले की जनाजे की नमाज पढ़ी जाएगी, और ये भी याद रखें उसके लिए दुआएं मगफिरत कर सकते हैं, खुदकुशी करने वाले के लिए दुआएं मगफिरत कर सकते हैं, क्योंकि बहरहाल वो गुनाह कबीरा का मुर्तकिब है। जैसे और गुनाह कबीरा है वैसे खुदकुशी भी गुनाह कबीरा है। ये शिर्क नहीं है, ये कुफ्र नहीं है, ये इस्लाम से खारिज करने वाला गुनाह नहीं है, बल्कि खुदकुशी करने वाला अल्लाह की मशीयत के ताबे है। अल्लाह चाहे तो माफ कर दे, अल्लाह चाहे तो अजाब दे, लेकिन हमें उसके लिए दुआ मगफरत करनी चाहिए। मुमकिन है कि हमारी दुआ के सबब अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी मगफरत कर दे। मुअज्जज़ नाज़रीन, इस वक्त का एक बड़ा बर्निंग इशू हमारे इंडिया में, हमारे मुल्क में आपने सुना होगा, अहमदाबाद के अंदर गुजरात, हमारे इंडिया के एक स्टेट गुजरात में, शहर अहमदाबाद में एक मुस्लिम लड़की जिसका नाम आयशा बानो था और जिसके शोहर का नाम आरिफ था, उस लड़की ने 25 फरवरी को साबरमती नदी में कूद करके जान दे दी, खुदकुशी कर ली। और खुदकुशी के पहले उस लड़की ने एक वीडियो अपलोड किया इंटरनेट पर, और उस वीडियो में उसने ये बताने की कोशिश की कि वो जिंदगी से बहुत मायूस हो गई है, शौहर से और ससुराल वालों से जो मसाइल चल रहे हैं उन मसाइल की वजह से वो तंग आ गई है और वो अपनी जिंदगी को खत्म करना चाहती है। उसके बाप से उसकी मौत के पहले, उसकी खुदकुशी के पहले जो फोन पर बात हुई थी उसकी रिकॉर्डिंग भी इंटरनेट पर मौजूद है,
बाप ने बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन बेटी ने खुदकुशी के इरादे से अपने आप को उसने वो नहीं रोक सकी और उसने अपनी जान देकर के अपने आप को खत्म कर दिया। जाहिर है एक नौजवान लड़की अपनी शादीशुदा जिंदगी के मसाइल से मायूस होकर के इतना खतरनाक और इतना गलत कदम उठाती है, उस वीडियो को देखने के बाद और उसकी मौत की खबर सुन करके हर दिल, हर जो है दर्दमंद दिल जो है वो तड़प उठता है और हर हर मुसलमान को तकलीफ हो रही है, हर इंसान को तकलीफ हो रही है, तकलीफ की बात है। मगर मेरे भाइयों, आयशा बानो की इस खुदकुशी के पीछे हमारे और आपके लिए बहुत बड़े सबक भी हैं, बहुत बड़े सबक भी हैं और बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे गौर करने वाले पॉइंट्स हैं, हमें उन पर गौर करने की जरूरत है। सबसे पहला जो हमारे लिए काबिल गौर जो नुक्ता है इस खुदकुशी के अंदर, कि वो एक मुसलमान लड़की थी, एक मुसलमान लड़की थी, पढ़ी लिखी लड़की थी, मगर उसके अंदर दीन का इल्म अगर होता तो शायद वो ये कदम न उठाती। जो अल्लाह के दीन को समझेगा, जो कुरान को समझेगा, जो हदीस को समझेगा, वो कभी खुदकुशी नहीं कर सकता। उस लड़की के अंदर दीनी शुऊर की कमी थी, वो दुनियावी एतबार से पढ़ी लिखी थी, उसने एमए किया हुआ था पॉलिटिकल साइंस से, वो कहीं जॉब भी करती थी, पढ़े लिखे माहौल से थी, पढ़ी लिखी थी, लेकिन दीन का इल्म नहीं था। इसमें हमारे और आपके लिए बहुत बड़ा सबक है। अपने बच्चों को हम दुनियावी तालीम के साथ उनको दीन का वो इल्म दें, दीन का वो इल्म दें जो उन्हें इस किस्म की हरकतों से बचाएगा। मेरे भाई, उन्हें खुदकुशी जैसे कदम उठाने से, हमारे बच्चों को, हमारी बच्चियों को, हमारे नौजवान भाइयों को और हमारी नौजवान बहनों को खुदकुशी करने से अगर कोई चीज बचा सकती है, उनका दीन और दीन की जो तालीम है, कुरान और हदीस की जो तालीम है, वो शऊर और वो जज्बा जो है वो हमें इस किस्म की हरकतों से बचाएगा। लड़की का बाप अपनी लड़की को समझा रहा था टेलीफोन पर, जो बात हो रही थी रिकॉर्डिंग मौजूद है इंटरनेट पर। बाप ने लड़की से ये भी कहा था कि बेटी तेरा नाम इतना अच्छा है, अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा का तेरा नाम है, बेटी मैं तुझे अम्मा आयशा की कसम देता हूँ तो ये काम मत कर। यहाँ जाहिर है कि हमें और आपको ये बात मालूम है कि इस्लाम में गैर अल्लाह की कसम खाना हराम है, अल्लाह के अलावा किसी और की कसम खाना हराम है। इससे ये भी मालूम हुआ कि लड़की आयशा के वालिद के अंदर भी दीन की थोड़ी बहुत तो समझ है, लेकिन दीन का जो शऊर होना चाहिए, जो इल्म होना चाहिए, वो नहीं है। उसे ये भी नहीं पता कि हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला ना बहुत ऊंचे मकाम की हामिल खातून थी, हम सबकी माँ थी, मगर उनकी कसम हम इस्लाम के अंदर नहीं खा सकते, अलाउड नहीं है। मेरे दूसरा सबक जो हमें मिला आयशा की खुदकुशी के इस सानहे के अंदर, जहेज जैसी लानत जिसने आयशा, मुमकिन है अभी तहकीकात चल रही है, पूरी तहकीक और तरफेन दोनों पार्टी की बातों को सुने बगैर हम फैसला नहीं कर सकते, लेकिन बहुत मुमकिन है जो हालात और जो मामले की नौइयत सामने आ रही है कि जहेज भी एक बहुत बड़ी वजह थी इस खुदकुशी के पीछे। आज हमारी बहनें खुदकुशी कर रही हैं जहेज की इस लानत के पीछे। मेरे भाइयों, इस जहेज के नासूर को हमें खत्म करना पड़ेगा। इस जहेज के नासूर ने कितनी हमारी बहनों की जानें ले ली हैं और कितनी बहनें हमारी घुट घुट के मर रही हैं, घुट घुट के जी रही हैं, वो उनकी जिंदगी मौत बन चुकी है, उनकी उम्र निकल जा रही है क्योंकि उनके बाप के पास उनकी उनको देने के लिए जहेज का इंतजाम नहीं। हम इस्लाम का नाम लेते हैं, हम अपने आप को मुसलमान कहते हैं, फिर मुसलमानों में भी हर आदमी अपने मसलक और अपने मनहज को जो है वो मौकिफ, अपने मौकिफ को सही समझता है। मेरे भाइयों, हम कौन से मुसलमान हैं? हमें चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए? हमारी शादियां सुन्नतों के खिलाफ है, हमने निकाह को इतना मुश्किल बना दिया, आज हमारे हमारे भाई हमारी बहन आज जना के रास्ते की तरफ जा रहे हैं। मेरे भाइयों, हमें इस सानहे से ये सबक भी मिलता है कि जहेज की इस लानत को हमें समाज से खत्म करना है, और इसमें जो समाज का, हमारे मुसलमानों का जो मालदार तबका है, जो सरमायादार तबका है, उसको आगे बढ़ना पड़ेगा, उसको पहल करनी पड़ेगी, और उसके बाद ही ये लानत और नासूर खत्म होगी। जहेज को हम खत्म करें, और सिक्के का दूसरा पहलू ये है, हम जहेज खत्म करें और बेटियों का जो वरासत में हक है वो देना हम शुरू करें। भाई अपनी बहन को वरासत का हक दें, ताकि समाज में ये बात आम हो जाए कि ये हक है जो अल्लाह ने बाप की प्रॉपर्टी में बेटी का हक रखा है, उस हक से हम बेटी को महरूम ना करें। हम एक तरफ तो जहेज की शक्ल में एक गलत चीज को हमने रिवाज दे रखा है, और दूसरी तरफ जो बेटी का हक है, लिर्रिजाल नसीब मिम्मा तरकल वालिदान वल अक्रबून वलिन्निसाइ नसीब मिम्मा तरकल वालिदान वल अक्रबून, अल्लाह ने कुरान में कहा कि मर्दों के लिए भी उनके बाप के तरका में हिस्सा है और लड़कियों के लिए, औरत के लिए भी उनके बाप के तरके में हिस्सा है। हम उस हक और हिस्से से अपनी बेटियों को महरूम न करें। तो जहेज की लानत का खात्मा और वरासत को आम, ये दो चीजें हम जब तक नहीं करेंगे, आयशा बानो जैसी बहुत सारी बेटियां जलती रहेंगी और खुदकुशी करती रहेंगी, और हम इन हालात को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। और तीसरा जो सबक हमें मिल रहा है इस सानहे से, ये तलाक का जो सही तरीका है, समाज में वो तरीका लोगों को मालूम नहीं। हुकूमत ने तीन तलाक, एक मजलिस की तीन तलाक के खिलाफ कानून बना दिया। अब हालात ये है, कहीं कहीं मियां बीवी में नहीं बन पा रही है, साथ में मिजाज नहीं मिल पा रहा है, लेकिन शौहर
तलाक नहीं दे रहा है, क्योंकि तलाक देने पर कानूनी पेचीदगियां हैं, कानूनी मसाइल हैं, तो शौहर क्या करता है, बीवी को सता रहा है, तकलीफ दे रहा है, और हालात ऐसे पैदा हो रहे हैं बीवियां खुदकुशी कर रही हैं। मेरे भाई, तलाक का देने का ये गलत तरीका है। हुकूमत ने जो कानून बनाया वो अपनी जगह, लेकिन तलाक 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 कहकर के बीवी से को तलाक दे देना, ये तरीका ही सही नहीं है। तलाक का सही तरीका मेरे भाइयों हम जाने। इस्लाम ने पूरा एक प्रोसेस बताया है कि बीवी को एक मर्तबा तलाक दिया जाए, फिर 3 महीने की इद्दत का टाइम होगा जो बीवी अपने शौहर के साथ गुजारेगी। उस 3 महीने के अंदर मुमकिन है शौहर का दिल पसीज जाए, बीवी की खिदमात दे करके शौहर फिर से रुजू कर ले। रुजू नहीं करता, 3 महीने गुजर गए, निकाह खत्म हो गया, लेकिन ऑप्शन मौजूद है नया निकाह करके नए मेहर के साथ दोनों मियां बीवी के साथ के तौर पर फिर से रह सकते हैं। इस्लाम ने ये प्रोसेस 2 मर्तबा हमें दिया है। हाँ, तीसरी तलाक के बाद फिर ये प्रोसेस नहीं है। तीसरी तलाक के बाद इद्दत जब गुजर जाएगी फिर वो दोनों मियां बीवी साथ में नहीं रह सकते। तीसरी तलाक के बाद फौरन मामला खत्म हो जाएगा। तो मेरे भाइयों, तलाक का जो सही तरीका है, अहले इल्म को भी चाहिए, अवाम को भी चाहिए, अहले इल्म को चाहिए उसको बयान करें, और हर मसलक के लोगों को मालूम हो कि कुरान ने तलाक का क्या तरीका बताया है, ताकि तलाक के ताल्लुक से जो गलत फहमियां और जो गलत तरीका समाज में राइज है वो खत्म हो, और जहां वाकई में मियां बीवी के दरमियान कोई सूरत हाल साथ में रहने की और निभने की नहीं बन पा रही और तलाक ही वहां पे सॉल्यूशन है, वहां तलाक दे दी जाए, ताकि इस किस्म के हालात ना पैदा हो कि औरत जो है घुट घुट करके मरे, या तो तलाक का मामला हो जाए या खुला का मामला हो जाए। इस पर भी हमें और आपको गौर करने की जरूरत है। और चौथा सबक मेरे भाइयों, आयशा बानो उस दीनी बहन के सानेहे में हमको ये भी मिलता है कि लड़की के बाप को अगर रिश्ता करते वक्त ये पता होता कि हमारा होने वाला दामाद इतना लालची है तो शायद वो अपनी बेटी की शादी न करते। लेकिन अफसोस की बात है कि हमारे यहाँ शादियों में और रिश्ता नाता तय करने में हम बिरादरी देखते हैं, हम स्टेटस देखते हैं, हम लड़के की नौकरी देखते हैं, लड़के का दीन नहीं देखते। लड़का शराबी हो, कबाबी हो, जानी हो, सब चलेगा, लेकिन बस हमारे स्टेटस का, हमारी बिरादरी का होना चाहिए। ये सोच खत्म करने की जरूरत है मेरे भाई। लड़का हो चाहे लड़की हो, रिश्ते में दीनदारी को तरजीह दो। लड़का दीनदार है, खाने कमाने वाला है, लड़की का निकाह कर दो। इंशाअल्लाह दीनदारी की बरकत से, दीन की बरकत से, अमले सालेह की बरकत से अल्लाह उसको और मालदार बनाएगा और बेनियाज बनाएगा। तो दीनदारी को रिश्ते में तरजीह दो। लड़की जो घर में लाओ उसके ताल्लुक से भी, और लड़की जिस घर में दो उसके ताल्लुक से भी रिश्ते में दीनदारी को तरजीह दो। यहाँ पर एक बात मैं कहना चाहूंगा मेरे भाई, आयशा बानो के ताल्लुक से, हमारे उस दीनी बहन के ताल्लुक से बहुत सारे लोग फेसबुक और सोशल मीडिया पर बड़े उल्टे सीधे कमेंट कर रहे हैं, फतवाबाजी हो रही है, उसको जहन्नमी करार दिया जा रहा है। यकीनन खुदकुशी बहुत बड़ा गुनाह है, मगर आपको जहन्नम का सर्टिफिकेट बांटने का हक नहीं है। खुदकुशी बहुत बड़ा गुनाह है, मगर ये कुफ्र और शिर्क जैसा गुनाह नहीं है। उस लड़की के लिए बहरहाल हम मगफरत की दुआ कर सकते हैं और हमें करनी चाहिए। उसने जो किया गलत किया, मगर हालात से तंग आकर के किया। हमें उन हालात का जायजा भी लेना चाहिए, उन हालात की इसलाह भी करने की कोशिश करनी चाहिए, और उस लड़की के हक में हमें मगफरत की दुआ भी करना चाहिए। आखिरी बात मैं ये कहूंगा मेरे भाई, मसाइल का हल खुदकुशी नहीं है मेरे भाई, मसाइल का और भी हल है। मसाइल में सबसे बड़ी जो चीज इस्लाम ने हमें दी, हम सब्र से काम लें। ये सब्र हमारी बहुत बड़ी ताकत है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, मेरे बंदो हम तुम्हें आजमाएंगे कभी भूख के जरिए, कभी खौफ के जरिए, कभी जान की कमी, कभी माल की कमी, कभी फलों की कमी। وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, लेकिन ए नबी आप बशारत सुना दे सब्र करने वाले। الذين اذا اصابتهم مصيبه, ये सब्र करने वाले कौन हैं, जब उनके ऊपर कोई मुसीबत आती है तो वो कहते हैं इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह ही के लिए हैं और अल्लाह ही की तरफ पलट करके जाने वाले हैं। तो मेरे भाइयों, हमें सब्र का दामन थामे रहना चाहिए, मुसीबतों में हमें सब्र को नहीं छोड़ना चाहिए। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस्वा हसना हमारे सामने मौजूद है, आपने मुश्किल से मुश्किल वक्त में सब्र से काम लिया है। और जब हमारे ऊपर कोई मुसीबत आए, हमें उनको देखना चाहिए जो हमसे भी ज्यादा मुसीबत में है। इस दुनिया में अकेले हम दुखी नहीं, इस दुनिया में अकेले हम बीमार नहीं, इस दुनिया में अकेले हमारे साथ ट्रेजडी नहीं, हमसे बड़ी बड़ी मुसीबतें लोगों के ऊपर मौजूद है। हमें उनको देख करके सब्र हो जाना चाहिए। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही मुस्लिम की 2963 नंबर की हदीस है, आपने फरमाया, उन्ज़ुरू इला मन असफला मिनकुम, अपने से नीचे के लोगों को देखो, वला तंज़ुरू इला मन हुवा फौकुकुम, अपने से बरतर लोगों को मत देखो, फहुवा अजदरु अल्ला तज़दरू निअमतल्लाह, जब तुम अपने से नीचे और अपने से कमतर और कमजोर लोगों को देखोगे तो अल्लाह की नेमतों को हकीर नहीं जानोगे। मेरे भाइयों, अल्लाह ने बहुत सारी नेमतों से हमें नवाजा है। हम मुसीबतों में जब ये सोचने लगते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा परेशान मैं हूँ, ये सोचने का गलत अंदाज है। आपसे भी ज्यादा परेशान, आपसे ज्यादा भी मसाइल और प्रॉब्लम्स के शिकार दुनिया में लोग हैं, उनको देखें तो हमें और आपको जो है तसल्ली होती है, और अल्लाह की नेमतें जो हमारे पास हैं उन पर शुक्र का जज्बा पैदा होता है। मुसीबतों में अल्लाह का जिक्र करो, अल्लाह को याद करो, अल्लाह के जिक्र से सुकून मिलता है।
अला बिज़िक्र अल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब। अल्लाह ने फरमाया सूरह रात की आयत नंबर 28 में कि मेरे बंदो अल्लाह को याद किया करो, अल्लाह का जिक्र किया करो, उठते बैठते चलते फिरते अल्लाह को याद करो, उससे तुम्हारे दिलों को सुकून मिलेगा। अगर हम ट्रबल्स में हैं, प्रॉब्लम्स में हैं, मसाइल में हैं, कुरान करीम की तिलावत करें, किसी अच्छे कारी की आवाज में कुरान को सुने, कुरान से दिल को मजबूती मिलती है, कुरान से दिल को हौसला मिलता है। अल्लाह ताला ने सूरह फुरकान की आयत नंबर 32 में फरमाया وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القران جمله واحده, ये काफिर कहते हैं कि कुरान पूरा का पूरा इकट्ठा क्यों नहीं उतार दिया गया। كذلك اي نبي हम थोड़ा थोड़ा कुरान आपके ऊपर उतारते हैं, لينو ثبت به فؤادك, ताकि आपके दिल को मजबूत करें। थोड़ा थोड़ा कुरान नबी पर उतरा ताकि नबी के दिल को मजबूती मिले। कुरान दिलों को मजबूत करता है मेरे भाई, कुरान दिलों को ताकत देता है। वरतल्लाहु तरतीला, और ए नबी हमने इस कुरान को ठहर ठहर करके आपको पढ़ाया है, तो कुरान की तिलावत करें मेरे भाई, कुरान को की तिलावत करें या कुरान की तिलावत सुने, उससे भी इंशाअल्लाह आपको सुकून मिलेगा। और आखिरी चीज ये है कि कभी मसाइल हमारे ऊपर आए, कभी परेशानी हमारे ऊपर आए, तो हमें इस पर भी गौर करना चाहिए कि मुमकिन है इस मुसीबत में, इस ट्रेजडी में भी हमारे लिए कोई खैर का सबबाइस। एक बीवी है, शौहर से परेशान है, शौहर बहुत सारे हक अदा कर रहा है लेकिन कुछ चीजों में परेशान कर रहा है। बीवी अल्लाह से दुआ करे कि अल्लाह मेरे शौहर की इस्लाह कर दे, लेकिन वो ये भी याद रखे कि वो शौहर हो सकता है कि किसी एतबार से उसके हक में बेहतर। बीवी के अंदर कोई खामी और कोई कमी हो, शौहर अल्लाह से उसकी इस्लाह की दुआ करे, साथ में ये याद रखे कि मुमकिन है वो बीवी उसके लिए खैर का बाइस बने। अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 217 में फरमाया कि वअसा अन तकरहू शैअन वहुवा खैरुल लकुम वअसा अन तुहिब्बू शैअन वहुवा शर्रुल लकुम, हो सकता है कि तुम किसी चीज को पसंद करो और वो तुम्हारे लिए बुरी हो, और किसी चीज को नापसंद करो और वो चीज तुम्हारे लिए अच्छी हो। वल्लाहु यालमु व अंतुम ला तालमून, अल्लाह जानता है तुम नहीं जानते। तो मेरे भाइयों, मसाइल का हल ये सारी चीजें हैं, सब्र है, अल्लाह का जिक्र है, कुरान की तिलावत है, नमाजों की पाबंदी है, अल्लाह के दीन की तरफ रुजू है, तौबा और इस्तिग़फ़ार है। मसाइल का हल खुदकुशी नहीं है। अल्लाह से हम दुआ करते हैं, अल्लाह ताला हमें तमाम किस्म की ज़हनी और नफ्सियाती और जिस्मानी उलझनों से अल्लाह ताला